आप सभी को नमस्कार। आज मैं आपको भरतनाट्यम का बेसिक स्टेप्स यानी पार्ट 4 कुदित मेट्टा अडवु के बारे में बताने जा रही हूँ। इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको भरतनाट्यम का बेसिक स्टेप यानी पार्ट 3 सर्कल अडवु के बारे में बताया था। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसका नाम है कुदित मेट्टा अडवु। तई हत तई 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 तई हत तई